अपन नत्य की कोई आदत नहीं डाई कराया तुम क्या करूं पे कि हे मैं कहीं गया आज कि चल जाना भो पाल कमरे में रात्रि भर घंतर जा आंसू को लफावना रहे मला जनु कोण वो तबे ऋषभ है स्वामी तुम्हें चला परदेसा स्वामी घर के कली रहूला गाड़ा के चिपकाई घूंगी स्वामी मैं देख